क्या आप जानते हैं ये नाव को पानी से बाहर लाने का सबसे आसान और सस्ता जुगाड़ है, जिसमें नाव के बाहर आते ही उसके आगे लकड़ियां डाल देते हैं। इससे नाव तैरते हुए कई किलोमीटर तक पानी से बाहर आ जाती है, क्योंकि जब नाव को बिना किसी लकड़ी की मदद से बाहर लाते हैं तो ये ज्यादा दूर तक नहीं जा पाती है और मिट्टी में फंसकर रुक जाती है। और तो और क्या आपको पता है, एक शिप को चलाने में अच्छे इंसान के पसीने छूट जाते हैं। इन लोगों को समुद्र के बीच में कहीं पर भी छोटी नाव से बड़े जहाज के ऊपर चढ़ना होता है, जिसमें एक छोटी सी चूक पायलट को जहाज और बोट के बीच पानी में गिरा देगी।